अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। जैसे कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि शिकागो में जो फर्स्ट स्नो हुई है आज ये, और ये सारा दिन शावर स्नो रहेगी। तो बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है। ये देखिए सामने डक्स दिख रही है आपको, डक्स बहुत ठंड हो रही है, बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है। ये मेरे पीछे बैकयार्ड का साइट है, आपने शायद काफ़ी वीडियो में देखा होगा मेरा। ये पीछे मेरी गैलरी है। ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बना पाऊँगी, बहुत ठंड लग रही है। मैं सोचा आपके साथ मौसम शेयर करूँ कि यहाँ का फर्स्ट मौसम ये देखें ज़रा। ओह ओके, तो ये वेदर आज का बहुत ज़्यादा ठंड हो गई है, बट आज है खाली स्नो हो रही है। उसके बाद तो फिर मौसम जो है फिर ड्रॉप हो जाएगा। खाली ठंड जो है, ये वेदर जो यही वेदर जो मौसम है, ये बीमारी का समझो जड़ ही। ठंड गर्मी जो होता है मौसम ना, ये मौसम ज़रा इंसान को ज़रा बीमार सच में कर देता है। 2 दिन पहले मौसम बड़ा अच्छा था, मौसम अच्छा था कि हम थोड़ा बाहर फिर सकते थे। आज एकदम बर्फ़ हो गई है, और कल वेदर फिर अच्छा दिखा रहे हैं, नॉर्मल वेदर है, बर्फ़ नहीं है। तो स्नो जो है हो गई है। असल ठंड मुझे बहुत शुरू से बहुत ज़्यादा पसंद थी। ये स्नो टाइमिंग जो है, अब इतना यकीन करे, इतना दिल करता बाहर जाऊँ, बट पैक करो अपना आपको। यहाँ पर ठंड में बहुत मुश्किल हो जाती है, खासतौर पर जो जॉब्स करते हैं बेचारे, उनके लिए बहुत मुश्किल है। तो पता है आप लोग को, स्नो जो है, स्नो में जाएँ, पैक करें, शूज़ भी, अपनी कार को क्लीन अप करें, पूरा जो पार्किंग लॉट है वो क्लीन करें, फिर अपनी कार को मूव करें। वहाँ से ज़ाहिर है फिर गाड़ी गर्म करनी पड़ती है पहले से ही, ताकि थोड़ा ठंड में ज़ाहिर आपको निकलना एकदम वो भी ठीक नहीं है आपके लिए। तो ये था वेदर, आपने देख लिया है, आपने शेयर किया। छोटी सी वीडियो है, बट कोई व्लॉग आज मैंने नहीं अपलोड किया कोई जगह, तो सोचा आपके साथ ये शेयर कर देती हूँ। मौसम यहाँ कर देखें कितना अच्छा व्यूज़ लग रहा है, बहुत अच्छा व्यू लग रहा है। चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। एक मिनट, और ये जो वीडियो है, ये जो लास्ट ईयर की सारी जो स्नो हुई थी, ये वो वीडियो है मेरे पिछले लास्ट ईयर की जो स्नो थी उस साल का वीडियो है ये।
लेकिन जैसा मैंने बताया आपको जैसे वीडियो में कि जॉब जो करते हैं उनके लिए मुश्किल होता है। ऐसा होता है पूरा क्लीन करते हैं, ऊपर से पूरा अपने स्नो को पूरे ठंड में जैकेट पहन के मास्क कवर करके पूरी क्लीन करके पार्किंग लॉट क्लीन करके देन वो अपनी कार मूव कर सकते हैं। बहुत मुश्किल होता है, बहुत ज़्यादा। और ये जो क्रिसमस का टाइम था, लाइक क्रिसमस स्नो के टाइम, जब क्रिसमस का टाइम करीब आता है तो स्नो लाजमी होती है क्रिसमस के मंथ में। अभी तो क्रिसमस का मंथ नवंबर है अभी, तो क्रिसमस दिसंबर में आता है। तो ये लास्ट ईयर की थी, लोगों ने अपना काफ़ी डेकोरेट किया हुआ। इस साल भी लाजमी आपको अब साथ लाजमी इंशाल्लाह शेयर करूँगी मैं ये यहाँ की डेकोरेशंस क्रिसमस की, जो लोगों ने सारा डेकोरेट किया हुआ है। हैलोवीन में करते हैं लोग, क्रिसमस में करते हैं, काफ़ी इवेंट होते हैं इनके, सब में डेकोरेट करते हैं। चलिए तो फिर से अगेन अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिएगा। वीडियो एंजॉय करें। अल्लाह हाफिज़।